الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فجاءته إحداهما تمشي على استحياء صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم يا إلهي يا إلهي دیدا و دل کو وہ بصیرت عطا کر دے جو شب کو روز روشن آگہی کو رہنما کر دے تیری ہی یاد ہو دل میں تیرا ہی ذکر ہو لب پر الٰہی اپنی الفت میں میری ہستی کو فنا کر دے اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد
محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم وصل عليه. حمد و ثنا اللہ جل شانہ جل جلالہ واسطے، درود و سلام امام کائنات امام الہدا امام الانبیاء میرے اور تہاڈے پیارے پیغمبر پیر و مرشد رہبر و رہنما سیدنا کریم جناب احمد مجتبی سیدنا کریم جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ وصحبہ واہل بیتہ وازواجہ وذریتہ وسلم واسطے، میرے عزیز پیارے پیارے بھائیو ساتھیو دی وقار بزرگو قابل صد احترام، ادھر میری طرف بس تمبو نیچے ہویا ہوا دے نال، تُسی تے نیریاں علاقے دے لوگ ہو تو تے بڑیاں بڑیاں تگڑیاں نیریاں پیندیاں نے، تھوڑی جی ہوا آئی ہے وہ نیچوں بانس نکلے تو بانس گر کے کوئی ایسا مسئلہ نہیں، تُسی تے ختم نبوت دا دفاع کرنا ہے لے، تُسی تے دین دا دفاع کرنا ہے لے، وہ بھائی آپ مسجد والے ہیں نا ماشاءاللہ، آپ مسجد والے مدرسے والے قرآن والے حدیث والے، آپ نے تو شاعر اسلام کا دفاع کرنا ہے، تھوڑی سی بات پہ اپنی گردنیں نہ موڑ لیا کرو، اپنے آپ کو موڑوں میں نہ ڈال دیا کرو، الجھا نہ دیا کرو، تو خاص کر کے جب جمعہ ہو رہا ہو تو کوئی بات نہیں، وہ جو قیامت آئے گی سارے اکٹھے ہی جائیں گے، تو ایسی کوئی بات نہیں، اس لیے ذرا تھوڑا سا خیال یہ آئندہ کے لیے اگلے لمحے واسطے بات کر رہے ہیں، نیکسٹ آئندہ، تاکہ زندگی دے اندر بہار لگ سکے، کچھ تھوڑی تھوڑی تعلیم بھی سانو حاصل ہو سکے، بحثیت منحص القوم جتوں تک گل پہنچ سکے، جتوں تک سانو اویئرنس تعلیم مل سکے سوجھ بوجھ مل سکے لینی چاہیے، کیوں جی جمعہ بھی کدے واسطے ہوں، جمعہ اس واسطے ہوں تاکہ اسلامی سوجھ بوجھ دا پتہ چل سکے، مسائل دی سمجھ آ سکے، بہر کیف ماشاء اللہ اللہ سبنا دا بیٹھنا سبنا دی حاضری نو اس محبت نو اپنی بارگاہ جزیلہ رفیہ اندر مقبول و منظور فرما دیا ہویا، راہ ہدایت بھی بنائے تے ذریعہ نجات بھی بنائے، اور جو کچھ پڑھیے پڑھائیے سنیے سنائیے قرآن و سنت دے حوالے نال اللہ سنا دے تے عمل کرنے دی توفیق عطا فرمائے، اللہ سنے اسی مسجد آگے بیٹھ گئے ہوں تو توفیق عطا فرما دے، گھر بیٹھا کوئی ویلی توفیق نہ منگے، قاری صاحب دعا کر دیں ہماری اولاد نمازی ہو جائے، قاری صاحب دعا کر دیں ہماری اولاد نیک ہو جائے، قاری صاحب دعا کر دیں، حضرت دعا کر دیں جی کیا ہو جائے جی ہماری اولاد جی وہ قرآن پڑھنے لگ جائے، حضرت جی وہ والدین کی نا فرمان ہے فرما بردار ہو جائے، بہنوں کے ساتھ بھائیوں کا اچھا سلوک نہیں وہ ہو جائے، حضرت قاری صاحب جی دعا فرما دیں، دعا ادو ہوتی ہے جدو بندہ اللہ کے حضور آندا ہے جھکتا ہے گڑ گڑا ہے پھر اللہ کو منگتا ہے، یہ نہیں ویلا بیٹھا منجے تے جناب اوکے دکا چلایا تے نالے جناب اللہ کو منگی گیا اللہ مینوں چھڑا دے اللہ مینوں ہدایت دے دے، اس پاسے چھڈن والے پاسے نہیں جانا، اوویں اللہ ہدایت دے دے بیٹھے بیٹھے نوں ویلے ویلے بیٹھے نوں سارا کچھ ملے، انسان تو انسان ہی بن جا بس، اللہ یہی چاہتے ہیں قرآن جگہ جگہ تے لکھا ہے وہ میرے بندے وہ بندے بن جاؤ، یہ قرآن مولانا محمد حسین شیخ پوری رحمت اللہ علیہ یاد آئے فرمایا کرتے سن، اللہ فرماتے ہیں یا عبادی میرے بندے ہو بندے بن جاؤ میرے بندے ہو، یعنی بندہ تو ہوتا جڑا اللہ تو ہوئے جڑا اللہ تو علاوہ کسی اگے جھکے نہ کسی دے کہن تے رکے نہ کسی دی مننے نہ تے اللہ دی جدوں بات اللہ دا آرڈر اللہ دا حکم آ جائے پھر اوتھے چوں چرا نہ کرے بندہ تو وہی ہویا کردا ہے، اللہ اکبر کبیرہ جی، توجہ فرمائیے ذرا انشاءاللہ، ایک چیز میں نوٹ کیتی، میں پیندیاں لیندیاں گفتگو دا آغاز کرنا سی، میں قرآن پاک دی آیت پڑھی کہ جہدے اندر اللہ نے حیا دا تذکرہ فرمایا ہے، اج میرے کو حیا سن ذرا انوکھے انداز نال تھوڑا جیا، اللہ اکبر کبیرہ، لیکن او دے تو پہلے ایک بات میرے واسطے باعث سے پریشانی بنی پریشانی دا سبب بنی، اور تسی بھی ہن سوچیا کرو گے تے تواڈے واسطے بھی پریشانی دا سبب بنیا کرے گی، میں ایک چیز نوٹ کی تھی
बड़ी अहम चीज़ है, अगर इत्थे मैं वो नहीं समझा सकता तो गल अगे नहीं बढ़ सकती। मेरे प्यारे वीरियो, प्यारे भाइयो, जदों मेरे और तुहाड़े प्यारे पैगंबर नबीए मुकर्रम नबीए मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जदों हुजूर दा नाम आवे ना तो उदों किसे मुसलमान दा मुँह बंद ना होवे। हाँ ये हज़रत जी ये लाजिम है, मैं कुतुबे अहादीस का मुतालिया किया, खुदा दी कसम मैं अहादीस दियाँ ढेर सारिया किताबा हदीसा दियाँ पढ़िया। अल्लाहु अकबर कबीरा, ये बड़ा वड्डा अमल जे नफली इबादत अंदर सब तो वड्डा अमल ही नबी ते दुरूद पढ़ना। हाँ तेनू रब को मुआफ़ी चाहिए, दुरूद पढ़, तू गुनाह बख्शवाने ने दुरूद पढ़, तू दर्जे बुलंद कराने ने दुरूद पढ़, तू अल्लाह दियाँ रहमतां दे मीह बरसवाने ने अपने आप से तो दुरूद पढ़। अगर तू चाहना कि नफल पढ़ने ने छड़ दे, तू दुरूद ही पढ़। रब को दुआ मंगनी है, कुछ मंगना तो फिर भी की कर, दुरूद पढ़े दी बरकत है। तेनू मुँह जुबा हौंट भी नहीं हिलाने पैणगे, जुंबश नहीं देनी पेगी, अल्लाह तेरे दिल के इरादे भी पूरा फरमा देगा। हाँ हाँ दुरूद की आदत पाओ। मैं खुतबे के अंदर दो तो तीन दफा नाम लिया, साथियों ने दो चार पाँच साथी जेडे इस चीज़ को समझते हैं, जिन्हों के दिल अंदर मुहब्बत है वो तो बड़ी मुहब्बत नाल बोले सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एना कन जेड़े ने कन ए इस बात की ताक अंदर रहन, ए बात जहन च बिठा लो कि कदों इन्हों कन्ना च नबी सोने का नाम दाखिल होवे ते होंठां च सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अदा होए। मिश्कात अंदर रिवायत मौजूद, रिवायत हजरत हुसैन इबने अली तो रब दे वली तो शेरे जली तो रिवायत बयान करते हैं कि नाना जान ने फरमाया जिहड़ा बंदा मेरा नाम सुन के मेरे ते दुरूद नहीं पढ़ता वह बंदा बखील है। तो मुसलमानों सोने नबी ते दुरूद पढ़ने के बारे अंदर तो सानू को बखील ना आखे, इस करके अमल तो पता चलता है। सुने तो नबी का नाम आए की कहोगे, इंज गल बने। तो जिहड़ा चुप करके बैठा रहेगा वह अपनी इसलाह कर लवे, उन्हों इसलाह होती जरूरी है। जदों भी सोने नबी का नाम लिया जाएगा, लफ्ज़े मुहम्मद किया जाएगा, पढ़िया जाएगा, हाँ सुना सुनाया जाएगा, तो फिर केड़ी गूंज के दी आएगी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। भाई एक छोटी सी बात है, हम जमीन पे लिखा दुरूद नहीं पढ़ते, हम जमीन पे लिखा दुरूद नहीं पढ़ते। मदीने में बैठ के नबी सामने तशरीफ फरमा हो, हजरत हसान खड़े हों, हजरत हसान का कलम हरकत में आए और वो कुछ लिख दें, हम तो उसको भी दुरूद नहीं मानते। हम दुरूद उसको मानते हैं जो अर्श पे अल्लाह सुबहाना हुआ ताला मेड करके उसको बना के काली कमली वाले पे नाजल फरमा दे जिब्रील के जरिए, वही आ जाए अल्लाह की तो मेरे नबी साहबा को सिखला दें मोहर लगा करके, हम उसको दुरूद मानते हैं। हम दूसरे किसी को दुरूद नहीं मानते। वो अशार होंगे, बात होगी, लेकिन दुरूद नहीं होगा सोने नबी पे। अल्लाहु अकबर अल्लाह अल्लाह। दो तीन अहादीस दुरूद पाक के मुतालिक ताकि तुसी इस गल तो आइंदा नैक्सट कभी भी ये गलती मैं ना वेखा, ये गलती ना दोहराया करो। बड़ी तकलीफ होंदी है जो सोने नबी का नाम लिया जाता है तो लोग बैठे चुप करके कोई अद्धे पिछदे वैसे बैठे के होएगा की बयान की होएगा की गल बनेगी। मैं तो इसलाह करना अपनी अपने साथियों की, मैं कोई रटी रटाई तकरीर याद करके नहीं आता, मैं कोई केसट दिमाग अंदर फिट करके बड़िया मैं उदियाँ तैयारियां मैं उदियाँ तरतीबा ला के मैं बयान मैं कुछ नहीं बयान करके आया, सोच समझ के कुछ नहीं आया। मेरा अल्लाह सोना जानता है कि मैं मेनमान नहीं बयान करना, हुण तुसी बयान करवाना नाल नाल सोने नबी तो दुरूद पढ़ते रहे जे तुहाडा भी शरा सदर होंदा रहेगा तो अल्लाह मेरे ते भी रहमत फरमाते रहेंगे इंशाअल्लाहुल अजीज। अल्लाहु अकबर अल्लाह अल्लाह, जरा तवज्जो फरमा वीर सोहणिया, अल्लाहु अकबर कबीरा। मेरे नबी अलैहिस्सलाम दा नाम सुन करके दुरूद पढ़ना है ना, आ तेनु एक सही हदीस पाक इंज सुणांदा जावां, नाले तेनु अज दा मेरा तुहाडे मैं तुहाडे अंदर वो मसला नोट कीता, क्योंकि इसलाह ओ होए जेड़ी गल बंदा मौके ते कर जावे, अपने भाइयां नु मौके ते समझा जावे, ओही गल कारामद होया करदी है ना। अल्लाहु अकबर कबीरा। रलदी मिलदी रिवायत सुणांदा जावां, हदीस पाक सनद दे एतबार नाल सही रिवायत है ना, बल्कि बुखारी पाक अंदर रिवायत मौजूद है ना। अल्लाहु अकबर कबीरा। मेरे तेरे पुर रहमत पैगंबर अलैहिस्सलाम हदीस पाक दा मफहूम सुन दिया जाना, अल्लाह दे नबी ने फरमाया मेरे साहबा जदो मुअज्जन अजान कहे तुसी अजान सुन करके अजान दा जवाब देना है, अजान दा जवाब देना है,
जबकि मेरे वेखने के अंदर मेरे मुशाहदे के अंदर जड़ी बात आई अक्सर साथी बैठे रह जाते ने ना कुछ बंदे हुक्का सिगरेट लगाया होया बंद कर दिती जी की हो रहा जी अजान हो रही है ना गाने चलाए हुए बंद कर दिते अजान हो रही है ना अजान खत्म हुई फौरन स्विच ऑन कर छोड़िया गाने चला छोड़े ने ना या जेड़ा काम कर रहे ने वो कर दे रवा दवा जारी हो सारी है ना नहीं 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 आजरा दीन सिख जिमें अल्लाह दे नबी सिखाना चाहते सन ना दीन उवे सुनिया कर जिमें मेरे नबी साहबा ने दीन नु सुनिया अल्लाह अकबर कबीरा हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया फरमाया मेरे साहबा जदों मुअज्जन अजान कहे तुसी उंजे उंजे उदा जवाब दिती जाओ हय्या अलस्सला हय्या अलल फला दी जगह ते तुसी आखना नला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्ला एदे अंदर मुअज्जन की कह रिया है मुअज्जन कहंदा हय्या अलस्सला अल्लाहु अकबर कबीरा आओ लोगो आओ नमाज बनने आओ नमाज की तरफ हैया अलल फलाह एदा मफहूम अंतर जमाए बनेगा नमाज बनने आओ क्योंकि नमाज तो वड्डी ते कोई कामयाबी हो ही नहीं सकती एदे तो बड़ा काम यानी वो बंदा कामयाब हो कामरान हो गया जेदी नमाज दुरुस्त हो गई अल्लाह अकबर ला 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 हुण जदो मुअज्जिन मेरे नबी ने फरमाया अजान कह लवे अजान पढ़ लवे मेरे साहबा फिर मेरे ते दुरूद पढ़ो असी सोने नबी दे फरमान नू पढ़िया किधरे कोई एक रिवायत नहीं मिली कि नबी सोने ने फरमाया होवे अजान तो पहले भी दुरूद पढ़िया जाए अजान तो बाद दुरूद पढ़ने दी सोने नबी दी रिवायत यानी हदीसे मुबारक फरमाने आली शान जी शान मिले आए ना अल्लाह दे नबी ने फरमाया बाद अंदर पढ़ना है ना एदे तो बाद अल्लाह दे नबी ने फरमाया जेड़ा बंदा मेरे साहबा मेरा नाम सुन करके मन सल्ला अलैया वाहिदतन सल्लल्लाहु अलैहि अशरा मेरे साहबा जेड़ा बंदा मेरा नाम सुन करके यानी मेरे ते एक मरतबा दुरूद पढ़दा गेना अल्लाह उस बंदे ते दस रहमतां दा नुजूल फरमा देंदे ने अल्लाहु अकबर कबीरा एक दूसरी रिवायत अंदर आया अल्लाह दे दस दर्जे बुलंद फरमा देंदे ने ना ओदे दस गुनाह मुआफ कर दिते जांदे ने ना होर रिवायतां पढ़दा जावां अल्लाह दे नबी ने फरमाया जेड़ा बंदा मेरे ते जितना ज्यादा दुरूद पड़ेगा जितनी कसरत नाल मेरे ते दुरूद पड़ेगा कल कयामत वाले दिन वो बंदा मेरे उतना ज्यादा करीब हो जाएगा यानी उतना मेरे नेड़े हो जाएगा अल्लाहु अकबर ला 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 इतने मैनू बाबा जी याद आए मौलाना अब्दुल अजीज मनकेरवी रहमतुल्लाह अलैह बाबा जी वेखे किसी अपने इलाके दे मनकेरे दे बाबा जी मौलाना अब्दुल अजीज मनकेरवी मेरी अम्मी जान फरमा दी ने कि बेटा वो डेरे ते तेरे नाना जी को लाया कर दे अल्लाहु अकबर ते लाल दाढ़ी बाबा जी दी मैं ते नहीं वेखे बाबा जी अल्लाह कहंदे ते तेरे नाना जी उन्हां दे नाल चले जांदे मेरे नाना जान मियाँ जी शेर मुहम्मद रहमतुल्लाह अलैह ते फिर वो जांदे वो लोगों नू तबलीग करदे लोगों नू फरदन फरदन इनफरादी घरां च कल्ले कल्ले घर च तबलीग फरमांदे अल्लाह अकबर फरदन फरदन इनफरादी तैयारी ये मेरे नबी दी सुन्नत है मेरे नबी ने अबू बकर नू तैयार फरमाया पूरे जग ते मिसाल कोई नहीं मेरे नबी ने अबू बकर नू तैयार फरमाया उमर नू तैयार फरमाया उस्मान नू तैयार फरमाया प्यारे अली नू तैयार फरमाया हसनो हुसैन दी बचपन अंदर तैयारी फरमाई जग ते मिसालां नहीं मिलदियां इन्हां दियां अल्लाहु अकबर अल्लाह मौलाना अब्दुल अजीज मनकेरवी उन्हां दी बात याद आई है ना कोट करता जावा ताकि ईमान वध जाए बुलंदियां दी तरफ रवां तवां हो जाए अल्लाहु अकबर कबीरा मेरे वालिद मोहतरम फजीलत शेख हजरत कारी मोहम्मद याकूब साहब फैसलाबादी दामत बरकातहुम आलिया हाफिज़हुल्लाह तआला एक दिन मैं बैठिया होया लाइब्रेरी के अंदर मुतालिया फरमांदिया होया मैं भी हजरत की खिदमत के अंदर बैठा आया गल्लां शुरू हो गई
ਗਈਆਂ ਨੇ ਨਾਲ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਦੇ ਤਜ਼ਕਰੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਏ ਮੈਨੂੰ ਫਰਮਾਨ ਲੱਗੇ ਬੇਟਾ ਮੇਰੀ ਤੇਰੀ ਕਾਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਹੈ ਨਾ ਯਾਨੀ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਤੇ ਮੁਹੱਬਤ ਦੇ ਦਾਅਵੇ ਕਰਨੇ ਆ ਨਾ ਆ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਇੱਕ ਆਪਣੀ ਜਮਾਤ ਦੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਦੀ ਬਾਤ ਸੁਣਾਵਾਂ ਮੌਲਾਨਾ ਅਬਦੁਲ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਮਨਕੇਰਵੀ ਰਹਿਮਤੁਲਾ ਅਲੈਹ ਦੀ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਹਜ਼ਰਤ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਵੇਖਿਆ ਮੇਰੇ ਵਾਲਿਦ ਮੁਹਤਰਮ ਫਰਮਾਨ ਲੱਗੇ ਬੇਟਾ ਉਹ ਬੜੇ ਸਨ ਬੜੇ ਉਸਤਾਦ ਸਨ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਪੜ੍ਹਿਆ ਤੇ ਨਹੀਂ ਲੇਕਿਨ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਦਰੂਸ ਅੰਦਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦਰਸਿਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਲੈਕਚਰਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਲਸਿਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਤਕਰੀਰਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸ਼ਾਮਿਲ ਜ਼ਰੂਰ ਹੋਇਆ ਨਾ ਅਗਰ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਬੈਠਿਆ ਸੁਣਨ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਨੋਟ ਕੀਤੀ ਬੜੀ ਆਲਾ ਚੀਜ਼ ਨੋਟ ਕੀਤੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਫਰਮਾਨ ਲੱਗੇ ਅਗਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ 10 ਮਿੰਟ ਜਾਂ 15 ਮਿੰਟ ਅੰਦਰ ਯਾਨੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ 15-20 ਮਿੰਟ ਖਿਤਾਬ ਫਰਮਾਇਆ ਉਸ ਖਿਤਾਬ ਅੰਦਰ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਦਾ ਨਾਮ ਅਗਰ 10 ਮਰਤਬਾ ਆਇਆ 15 ਮਰਤਬਾ ਆਇਆ ਜਾਂ 20 ਮਰਤਬਾ ਹੀ ਆਇਆ ਹਜ਼ਰਤ ਜੀ ਦੇ ਹੋਂਟਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਲਫ਼ਜ਼ੇ ਮੁਹੰਮਦ ਬਾਦ ਅੰਦਰ ਅਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾਲ ਅੱਖਾਂ ਪਹਿਲੇ ਛਲਕ ਜਾਂਦੀਆਂ ਸਨ ਲਓ ਏਡਾ ਕੋ ਅੱਲਾ ਦਾ ਵਲੀ ਲੱਭ ਕੇ ਤੇ ਲਿਆਓ ਯਾਰ ਜਿਹੜਾ ਸੋਹਣੇ ਨਬੀ ਨਾਲ ਮੈਨੂੰ ਤੇ ਅੱਜ ਦੇ ਦੌਰ ਅੰਦਰ ਨਹੀਂ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ ਕਿ ਇਤਨਾ ਪਿਆਰ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਇੱਥੋਂ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਬਾਤ ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਨਾ ਯਾਨੀ ਸੋਹਣੇ ਨਬੀ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਨੀ ਹੈ ਨਾ ਸੋਹਣੇ ਨਬੀ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਨੀ ਹੈ ਅਤੇ ਇੰਝ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਨੀ ਹੈ ਨਾ ਕੰਨ ਤਾਕ ਅੰਦਰ ਰਹਿਣ ਕਦੋਂ ਸੋਹਣੇ ਦਾ ਨਾਮ ਇਹਨਾਂ ਕੰਨਾਂ 'ਚ ਦਾਖਲ ਹੋਵੇ ਮੇਰੇ ਹੋਂਟਾਂ 'ਚੋਂ ਦਰੂਦ ਪਾਕ ਦੀਆਂ ਛੱਲਾਂ ਪੈ ਜਾਣ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹੀ ਵਸੱਲਮ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹੀ ਵਾਲੀਹੀ ਵਸੱਲਮ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਆ ਜ਼ਰਾ ਸਤਵੱਜੋ ਫਰਮਾਨਾ ਇੱਥੇ ਮੈਨੂੰ ਮੌਲਾਨਾ ਮਨਜ਼ੂਰ ਹੁਸੈਨ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਯਾਨੀ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਬੜੇ ਮਸ਼ਹੂਰ ਸ਼ਾਇਰ ਗੁਜ਼ਰੇ ਨੇ ਨਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਮਾਰੂਫ ਨੇ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਨਾ ਮਾਹਿਰੁਲ ਕਾਦਰੀ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਯਾਨੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਲਕਬ ਹੈ ਨਾ ਮੌਲਾਨਾ ਮਨਜ਼ੂਰ ਹੁਸੈਨ ਅਲ ਮਾਰੂਫ ਮਾਹਿਰੁਲ ਕਾਦਰੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ 10ਵੀਂ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਅੰਦਰ ਯਾਨੀ 10ਵੀਂ ਦੇ ਨਸਾਬ ਅੰਦਰ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਨਾਤਾਂ ਨਜ਼ਮਾਂ ਲਿਖੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਨਾ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਕਬੀਰਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਦੋਂ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੀ ਸੀਰਤ 'ਤੇ ਇਵੇਂ ਨਜ਼ਰ ਪਾਈ ਹੈ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਲਾਮ ਦਾ ਨਜ਼ਰਾਨਾ ਅਕੀਦਤ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਹੈ ਨਾ ਬੜੇ ਪਿਆਰੇ ਅੰਦਾਜ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਬੜੇ ਬਿਹਤਰ ਅੰਦਾਜ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੇ ਬਾਰੇ ਅੰਦਰ ਸਲਾਮ ਵਾਲਾ ਸਲੂਟ ਮਾਰਿਆ ਅਤੇ ਕਲਮ ਉਠਾਈ ਹੈ ਨਾ ਲਿਖਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਏ ਰਕਮ ਤਰਾਜ਼ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਨਾ ਲਿਖਦੇ ਨੇ ਨਾ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਸਲਾਮ ਉਸ ਪਰ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਸਲਾਮ ਉਸ ਪਰ ਕਿ ਜਿਸ ਨੇ ਬੇਕਸੋਂ ਕੀ ਅਗਰ ਕਿਸੇ ਕੋ ਆਤਾ ਤੋ ਪੜ੍ਹੇ ਜ਼ਰਾ ਬੇਕਸੋਂ ਕੀ ਹਾਂ ਅਗਰ ਕਿਸੇ ਕੋ ਆਤਾ ਸਕੂਲ ਤਾਂ 10ਵੀਂ ਦਾ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਗਾਲਬਨ 7ਵੀਂ ਦੇ ਨਿਸਾਬ ਅੰਦਰ ਆ ਗਈ ਬੇਕਸੋਂ ਕੀ ਦਸਤਗੀਰੀ ਕੀ ਹੈ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਬੜੇ ਅੱਛੇ ਸਨ ਬੜੇ ਪਿਆਰੇ ਸਨ ਲੇਕਿਨ ਗੱਲ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੁਰਾਨ ਸੁਨਤ ਨਾਲ ਟਕਰਾ ਗਈ ਇੱਕ ਦਿਨ ਮੈਂ ਐਵੇਂ ਪੜ੍ਹ ਰਿਹਾ ਨਾ ਹਲਕਾ ਹਲਕਾ ਗੁਣਗੁਣਾ ਰਿਹਾ ਮੇਰੇ ਵਾਲਦ ਮੁਹਤਰਮ ਨਾਲ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਪਤੋਕੀ ਦਾ ਇਲਾਕਾ ਬਾਈਪਾਸ ਬਾਹਰ ਤੋਂ ਕਰਾਸ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਜਾ ਰਹੇ ਨਾ ਮੈਂ ਇੰਜੇ ਗੁਣਗੁਣਾ ਰਿਹਾ ਮੇਰੇ ਵਾਲਦ ਮੁਹਤਰਮ ਫਰਮਾਨ ਲੱਗੇ ਬੇਟਾ ਕੀ ਪੜ੍ਹ ਰਹੇ ਹੋ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਮਾਹਿਰੁਲ ਕਾਦਰੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਸਲਾਮ ਦਾ ਨਜ਼ਰਾਨਾ ਅਕੀਦਤ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਬੜੇ ਖੂਬਸੂਰਤ ਅੰਦਾਜ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਦੇ ਬਾਰੇ ਅੰਦਰ ਇਵੇਂ ਰਕਮ ਤਰਾਜ਼ ਹੋਏ ਮੈਂ ਉਹ ਪੜ੍ਹ ਰਿਹਾ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਬੇਟਾ ਸੁਣਾਵੇ ਨਾ ਜ਼ਰਾ ਮੈਂ ਇੰਜੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਸਲਾਮ ਉਸ ਪਰ ਸਲਾਮ ਉਸ ਪਰ ਕਿ ਜਿਸ ਨੇ ਬੇਕਸੋਂ ਕੀ ਦਸਤਗੀਰੀ ਕੀ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹ ਦਿੱਤਾ ਮੇਰੇ ਵਾਲਦ ਮੁਹਤਰਮ ਫਰਮਾਨ ਇਲਮ ਦੀ ਬਾਤ ਪਿਆਰਿਆ ਵੱਡਾ ਆਪਣੀ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਅਦਬ ਆਪਣੀ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਇਹਤਰਾਮ ਆਪਣੀ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਮੁਕਾਮ ਆਪਣੀ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਸ਼ਰੀਅਤ ਨਾਲ ਟਕਰਾਏਗੀ ਉਹਨੂੰ ਪਰਾਂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏਗਾ ਜਿਹੜੀ ਸੋਹਣੇ ਨਬੀ ਦੇ ਫਰਾਮੀਨ ਨਾਲ ਬਾਤ ਟਕਰਾਏਗੀ ਉਹ ਵੱਡੇ ਦੀ ਵੀ ਬਾਤ ਨੂੰ ਪਿਛਾਂ ਬੜੇ ਅਦਬ ਨਾਲ ਪਿਛਾਂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏਗਾ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਕਬੀਰਾ ਹਜ਼ਰਤ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਨਾ ਬੇਟਾ ਦਸਤਗੀਰ ਤੇ ਅੱਲਾ ਏ ਕੱਲਾ ਏ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਕੋਈ ਡੁੱਬੀ ਨਹੀਂ ਤਾਰ ਸਕਦਾ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਕੁੱਤਰ ਦੀ ਡਬੋ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਕੋਈ ਜ਼ਿੰਦਿਆਂ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਕੋਈ ਮਾਰ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਕੋਈ ਧੀਆਂ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ ਕੋਈ ਪੁੱਤਰ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਕਬੀਰਾ ਰਿਜ਼ਕ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਅੱਲਾ ਸੋਹਣਾ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਨਾ ਦਸਤਗੀਰੀਆਂ ਕਰਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਅੱਲਾ ਸੋਹਣਾ ਕਰਦਾ ਹੈ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਬੇਟਾ ਇਹ ਲਫ਼ਜ਼ ਛੱਡ ਦੇ ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਹੋਰ ਲੈ ਕਰਕੇ ਆ ਜਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਹਜ਼ਰਤ ਜੀ ਮੈਨੂੰ ਸ਼ੇਰੋ
शायरी यानी सुखन अदब का मैनू तो पता कोई नहीं है ना, शेरो शायरी अदब का जौक नहीं है ना, रदीफ काफिया नहीं आता। तुम इतने कोई प्यारे जो जुमले फरमा दो, कहते ने तू इन छड़ दे अगला पढ़ ले। मैं क्या जी नहीं गल यो होएगी, लेकिन इतने लफज चाहिए है। अल्लाह अकबर थोड़ा जहा उतना वेख्या मुस्कुराए ते नाले फरमान लगे, कहते अच्छा तू इवें पढ़िया कर। मैं क्या जी हुजूर इरशाद होवे, कह लगे सलाम उस पर, सलाम उस पर के जिसने बेकसों की खबर गिरी की, सलाम उस पर, सलाम उस पर के जिसने बादशाही में फकीरी की, सलाम उस पर, सलाम उस पर के असरार महबत जिसने समझाए, सलाम उस पर, सलाम उस पर के जिसने जख्म खा कर फूल बरसाए, सलाम उस पर के जिसके घर में चांदी थी न सोना था, सलाम उस पर के टूटा बोरिया जिसका बिछोना था, सलाम उस पर, सलाम उस पर के जिसका जिक्र है सहायफ में, सलाम उस पर हुआ मजरूह जो बाजारे ताइफ में। कह दे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाहु अकबर कबीरा। एते बात मोहब्बत दे नाल नबी ते दुरूद पढ़िया करो। असी दुरूद वाले, असी दुरूद पढ़ने आ, जरूर पढ़ने आ। जिहड़ा बंदा सोने नबी ते दुरूद ना पढ़ने दा कायल, असी उहनू बेईमान समझने आ। कोई इंज दा कुकोड़ा बेईमान जिहड़ा कहे नहीं नहीं दुरूद नहीं, वाह चल जांदी गल, दुरूद दुरूद तो बगैर भी गल हो जांदी, साडी गल नहीं हुंदी, साडी बात दुरूद तो बगैर नहीं होंगी। आसान होंगी है, नमाज होंगी है। अल्लाह मेरे उस्ताद जी याद आए, हजरत हाफिज़ याहिया साहब रहमतुल्लाह अलैह, हाफिज़ मोहम्मद याहिया अजीज़ मीर मोहम्मदी रहमतुल्लाह अलैह। उस्ताद जी फरमान लगे एक दिन, कहते ने बेटा जी रब को दुआ करनी हो ना, अव्वल आखर दुरूदे पाक पढ़िया करो, तो बिच अपनी दुआ मंग लिया करो, डब्बी बंद होकर समाना चढ़ जाती, वो दुआ फिर कबूल ही होंगी। अल्लाह अकबर कबीरा, अल्लाह अकबर, अल्लाह अल्लाह अल्लाह। इस करके दुरूद की आदत पाओ, जिथे सुने नबी का नाम आवे आइंदा गलती नहीं होनी चाहिए, गलती नहीं होनी चाहिए। जदों सुने का नाम आवे तड़प करके मोहब्बत के नाल दिल कंब जावे, जबान ते शीरीनी आ जावे, इवें मुँह के अंदर मिठियाइया मिठास घुल जाए, शहद घुल जाए। अल्लाह अकबर, ते तेरी जबान चो होंटा चो अदा होवे कह जरा सल्लल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, करोड़ों बार दुरूद सलाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मैं तेनु अल्लाह दा कुरान सुनावा, सुभान अल्लाह ही कह दे। जेड़े कुरान दा नाल, कुरान दे नाल प्यार करदे ने कहन सुभान अल्लाह, अल्लाह इन्हां ते रहमत फरमा दे। अल्लाह सारे कुरान नाल प्यार करन वाले। अच्छा यार एक बात होर कर लईए, तरन्नम तरन्नम च गल रह ना जावे कि तुसीं तरन्नम दे आदी हो गए हो, नहीं तो मैं तो बजाते खुद जरा थोड़ी जी सीधी तकरीर करने वाला बंदा हाँ। कुरान ए सिर्फ और सिर्फ लपेट के सोना झाड़ चूड़ के ताकि च उत्ते करके या उत्ते जड़ी होंगी उतली औकी कहते हैं उत्ते जड़ी लाई होंगी बर्तन वाली या कुरान वाली अजकल अलग भी लाई होंगी है एक होंगी फट्टी जी लाई होंगी तो वह उत्थे झाड़ झूड़ के रख दौ छे महीने बाद सफाई करो फिर झाड़ झूड़ के उत्थे रख दौ ये वास्ते होंगे कुरान दसिया जी यार। अच्छा माशाला कहते हैं पढ़ने वास्ते होंगे हाँ तो होर की करने वास्ते होंगे रहनुमाई लैन वास्ते होंगे होर कहदे वास्ते होंगे जिंदगी गुजारनी है तरीके कितों सीखने ने कुरान चो सीखने ने ये वास्ते होंगे हजरत ये वास्ते कुरान होंगे। एक मैं हजरत पूछने लगे कहते जी वो तर्जमा कौन सा पढ़े बात ठीक है हजरत जी तर्जमा कौन सा पढ़े मौलवियों ने खुद से तर्जमे बनाए हुए हैं वो अपने कोलों अपने पल्ले से तर्जमे किए हुए हैं मौलवियों ने तर्जमे बगा मैं कह जी हजरत कैसे ये रुमाल है दुनिया की जिस जुबान में ले जाएं इसको क्या कहेंगे रुमाल ही कहेंगे भाई पेन पेन होता है ना पेन कलम पेंसिल कलम एक ही कहेंगे ये डेस्क है डाइस है इसको डेस्क डाइस ही कहेंगे ये माइक है माइक ही कहेंगे इसको
ओ भाई कैसे गलत कर दिया, वो जी वो, मैं कहा वो जी वो बस गल मुक गई तेरी इत्थे सी, इन्हें जो गई तुसे मौलवियां गलत कर छड़े। मैनू पता सी वह भाई एक होर मसलक दे नाल ताल्लुक रखते सन। मैं उन्होंने कहा यार तू तर्जमा जेड़े मर्जी मौलवी का चक लें कुराने पाक वाला, ये तुहाडे सारिआं वास्ते भी ये बात है, तो इस बात को आम कर दिओ फैला दिओ। तर्जमा जेड़े मर्जी मौलाना साहब का लिखिया होया कुराने पाक का तर्जमा उठा लै पढ़, जेड़ी गल ब्रैकटा च हजरत साहब ने लिखी हो छड़ दे, कोलों लिख सकते ने। मिसाल के तौर पर कुरान जाया या अय्युहन नबी, ए नबी, ए मेरे नबी। कुरान च बाकी तो सारा या अय्युहन नबी का तर्जमा ए नबी आ रहा है। एक दिन अचानक मैं एक मौली साहब का लिखिया कुरान पाक का तर्जमा खोलिया, तो सूरत तहरीम में पढ़नी हो तर्जमे वाला कुरान हाथ लग गया। उहदे च ब्रैकटा च लिखिया, ब्रैकटा च बंद करके लिखिया होया ए गैब की खबरें बतलाने वाले। बात को समझिए, मौली साहब को जरूरत नहीं हुई कि डायरेक्ट उसको लिख दें। उसको क्या किया ब्रैकटों में, ब्रैकटा ला के बंद करता भी यह गल मेरी है, कुरान दी नहीं, ये तर्जमा नहीं, ये गल मेरी है। अल्लाह अकबर, उ फिर हाशिया ना पढ़, कल्ला तर्जमा पढ़, तेनों जरूर समझ आएगी। जदों खोले ना कुरान कि अल्लाह को दुआ करया कर, अल्लाह मैं तेरे को ओ इलम मांगना जरा मैं तेरे नेड़े कर दे, अल्लाह मेरी सलाह फरमा दे। फिर कुरान का तर्जमा पढ़, वेख अल्लाह तेरे वास्ते, अल्लाह तेरे जिंदगी बहारा ला देंदा। अल्लाह वक्त, एक भाई कहन लगे कारी साहब वो एक आजकल मोबाइल का दौर, जदीद मोबाइल का दौर है, आजकल इंटरनेट का दौर है। कहने लगे कारी साहब वो 360 इस्लाम 360 कैप है, एक एप्लीकेशन बनाई हुई कारी साहब, मैं वो डाउनलोड कर ला। मेरे मौली साहब कहते हैं कि नहीं नहीं उनके कुरान पाक के तर्जमे सही नहीं है, वो फलानी है, ये फलानिया की ऐप बनाई। मैं क्या भाई वो मौलाना मुहम्मद जूनागढ़ी रहमतुल्लाह अलैह, मौलाना तकी उस्मानी, डॉक्टर फरहत या निगत आशमी, उन्होंने तर्जमा मौजूद है। फिर वो तो बाद अहमद रजा खां बरेलवी, जेड़े बरेलवी मतबा फिक्र दे इमाम ने, हिंदुस्तान के अंदर मदफन ने, उन्होंने मैं क्या तर्जमा लिखा हुआ मौजूद है। मैं यार जो तेरा दिल करता पढ़ मौलवी, तेन तर्जमे के नेड़े नहीं होने देता। ए गल तो असल है कि मौलवी चाहता नहीं कि कुरान का तर्जमा को पढ़ लवे, और जिस दिन कुरान का तर्जमा पढ़ गए इन्हें हथों निकल जाना है। जिस दिन कुरान का तर्जमा पढ़ गए इन्होंने, ये चूचे जेड़े रंग करके छड़े ने ना, को सावी वाला, को काली वाला, को चिट्टी वाला, को पीली वाला, को खट्टी वाला, ये चूचियां ते रंग करके बुरश नाल छड़े ने, आ मेरे चूचे थे, आ मेरे इधरले थे, इधरले मेरे थे, वो मेरे, ये फिर गल खत्म हो जानी है। मौलवी चाहता नहीं कि तू मौलवी की डरबी चो निकल के बाहर जावे। कुरान पढ़, अल्लाह तेरे शरा सदर फरमा देगा, अल्लाह तेरे सीने नू कुशादा फरमा देगा। जी अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ेंगे जी कुरान माशाल्लाह, भावें डेली दी एक आयत पढ़नी, तर्जमे नाल जरूर पढ़ना है। अल्लाह नाल वादा करो इंशाल्लाह जरूर पढ़ांगे। अल्लाह तू साडी रहनुमाई वास्ते किताब नादल फरमाई, असीं इहदा तर्जमा जरूर पढ़ांगे। अल्लाहु अकबर। लाला हुण सुनो फिर कुरान, आओ मैं तुहानू कुरान सुनावां। अज दे दौर दा बड़ा अहम मसला चल रहा है ना, बड़ा ही अहम मसला, बहुत अहम मसला, इहदे ते रोशनी पाने दी जरूरत है ना, तुहानू तालीम देने दी जरूरत है ना। मसला की है ना, मैं अल्लाह दे कुरान विच्चों खुतबे दे अंदर इक आयत पढ़ी ना, अल्लाह इक आयत दा जुमला, इक आयत दा कता टुकड़ा पेश कीता। अल्लाह ने फरमाया फजाअतहु इहदाहुमा तमशी अला इस्तिहया। वाह कुरान तेरी अजमतों तो कुर्बान जाइए। एक गल और ज़हन अंदर रख लो कि कुरान पढ़ना है, कुरान अरबियां दे लहजे दे मुताबिक पढ़ना है ना, यानी कि इहदे मुख इहदे हरूफ नूं पूरा मखारज दा हरूफ दा ख्याल रखदियां होइआं, इहदे हरूफ नूं अदा करना है मखारज दा ख्याल रखदियां होइआं, यानी कि हा ते हा अंदर की फर्क है, काफ ते काफ अंदर की फर्क है, आइन दे अंदर की फर्क है, हमजा दे अंदर की फर्क है, फर्क करके पढ़ना है। अल्लाह सवाब दुगना अता फरमा देंगे, एक सवाब फर्क करन दा, एक तेरी मेहनत दा। इत्थे भी हजरत हाफिज़ साहब याद आए रहमतुल्लाह अलैह, हाफ़िज़ैया साहब फरमाते सन बाबे तुसी कुरान बहुत पढ़िया करो। हजरत जी क्यों? फरमाया तुहानू दोहरा अजर मिलता है। हजरत जी वह किवें? फरमाया नबी सोने का फरमान नहीं कि शाकुल लहू अजरान, जिहड़ा मुशक्कत नाल कुरान पढ़ता अड़ अड़ के पढ़ता अल्लाह उन्होंने सवाब दोहरा अता फरमाते ने। अल्लाह फरमाते हैं कि मेरे बंदे
एक तेनू सवाब मिलेगा कुरान पढ़न दा, दूजा तेनू सवाब मिलेगा एदे ते अड़न दा। हाँ सुभान अल्लाह, लेकिन कुरान की सलाह करके पढ़नी है, सोना करके अल्लाहु अकबर अरब के लहजे के मुताबिक कुरान पढ़ना है ना। अल्लाहु अकबर एदे अंदर बयान की हो गया, अल्लाह सुभाना हुआ ताला ने फरमाया कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम वाकया बयान हो रहा है ना, हजरत शुएब अलैहिस्सलाम दिया बेटिया का वाकया बयान हो रहा है ना। जदों हजरत शुएब दिया दिया के विचों एक आई, अल्लाह ने ओ चल के घरों हजरत मूसा को आई आ करके गल कर दी गए ना, फिर चल करके हजरत मूसा नू नाल ले जांदी है। अल्लाह ने ओदे आने नू ओदे चलने नू शर्मा ते हयामों वाली चाल नू कुरान बना चढ़िया। अल्लाहु अकबर अल्लाह अल्लाह, ओ मेरी रूहानी माँ ते बहन आज तू शर्मा ते हयावां नाल चले, अल्लाह तेरा आसमाना दे अंदर हूरां ते मलायक अंदर तज़करा फरमाणगे ना। वेखो मेरी शर्मा ते हयावां वाली मेरी बंदी जमीन ते चलती हुई जा रही है ना। लेकिन अगर तू अल्लाह दे अहकामात नू ना मन्ने, अल्लाहु अकबर कबीरा, अल्लाह ने हया दा लफ्ज इस्तेमाल कर दिया होया, फरमाया तम अलस्तिहिया फरमाया आईयो हयामा वाली चाल चलदियां होया आई। सुबहान अल्लाह, लेकिन आज मेरे तेरे मुल्के पाकिस्तान दे अंदर पिछले को तिना चार सालों तो ये बात आम होती जा रही है ना। अल्लाहु अकबर कबीरा, कहंदे कि ने ना अठ तारीख आंदी है मार्च की, अठ तारीख आंदी है ना, इवें डंगर नुमा औरतां इंसानियत दे नाल ताल्लुक कोई नहीं, उन्हें औरतों का इवें कार्ड लै करके निकल दियां ने बाखिर बाजारां दे अंदर चौकां दे अंदर आकर के रोड ब्लॉक कर दियां ने ना, आकर के जुलूस निकाल दियां ने ना, कहंदियां ने हमें आज़ादी चाहिए। इस दफा दे नारे की ने, हम छीन के लेंगे आज़ादी, बाप से आज़ादी, भाई से आज़ादी, मौलवी से आज़ादी, अल्लाह से, नबी से, हर से आज़ादी, बस हमें आज़ाद, गंदगी के लिए आज़ादी चाहिए। अल्लाहु अकबर अल्लाह अल्लाह, एक गंदियाँ औरतों ने ना अल्लाह ने चंगियाँ का तज़करा कुरान अंदर फरमाया। पूछिए कुरान को इन्हों गंदियाँ औरतों के बारे अंदर भी कुछ फरमाया, फरमाया हाँ जेड़िया रिश्तों का तकद्दुस पमाल कर दियां ने ना, जेड़िया रिश्ते खराब कर दियां ने, जिन्हां नू बाप भाई बेटे का पता नहीं होंदा, जिन्हां दे दिल के अंदर गंद भरिया होंदा गा ना, जिन्हां दे दिमागा दे अंदर गंदी बात होंदी है, गंदगी जिन्हां दे अंदर भरी हुई होंदी है ना। सूरह यूसुफ अंदर ना औरतां दा तज़करा आया, अल्लाह करीम ने फरमाया फरमाया इन्ना कैदा कुन्ना अज़ीम। हाँ हाँ, ए ते बड़ियां चालबाज ने, इन्हां दियां चलाकियां बड़ियां ने, बड़ियां चालबाज फरेबन ते मकरां वालियां औरतां ने, मकरी फरेबी औरतां, चालबाज औरतां। अल्लाहु अकबर ला ला ला, यानी इन्हां दी नज़र अंदर बाप बाप दी कोई इज्जत नहीं, इन्हां दी नज़र अंदर भाई दी कोई इज्जत नहीं, इन्हां दी नज़र अंदर शौहर दी कोई इज्जत नहीं है ना। कहंदी है कि जा जा तू अपना कम, मैं अपना कम करांगी, तू अपना कर लै, मैं अपना करांगी। मैं कहना ना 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 ना, तू तो इस्लाम नू पढ़िया ही नहीं, तू तो इस्लाम का मुतालिया किया ही नहीं, तेनू ते इंटरनेशनल एस्टैबलिशमेंट की फंडिंग है ना, तू ते चंद हड्डियां दी खातिर, तू ते चंद टुकड़ियां दी खातर, अगयार दे छड़े हुए फेंके हुए टुकड़ियां दी खातर अहले इस्लाम नू अहले पाकिस्तान नू बदनाम करने दी कोशिश करनी है ना। नहीं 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 नहीं, जेड़ियां चंगियां ने हयावां वालियां ने अल्लाह ने उन्हां दी शान अंदर कुरान नाज़ल फरमाया, जेड़ियां बेहया ने अल्लाह ने उन्हां दियां चालबाजियां दा भी तज़करा कुरान अंदर फरमाया। हाँ दसिया ये गंदियां औरतां, इन्हां दा तुहाडे नाल कोई ताल्लुक नहीं। अल्लाहु अकबर ला ला, आ जरा गल नूं होर करीब करदा जावां। ये मेरा तेरा मुल्के पाकिस्तान है ना, ये जदों हासिल कीता गया बुजुर्ग तशरीफ फरमान है ना, जेड़े छोटी छोटी उम्र के अंदर कोई पांच साल का, दस साल का, पंद्रह साल का जदों पाकिस्तान बने, ऐसे भी लोग मौजूद ने ना, कोई बीस साल का होएगा जदों पाकिस्तान मारज़े वजूद अंदर आया, इहदा नाम की रखिया गया मुमलकते खुददादा दे इस्लामी पाकिस्तान। मुमलकते खुदा दादे, खुदा दादे नाम की सी इस्लामी पाकिस्तान, तुहानू क्यों नहीं याद,
इतना प्यार है पाकिस्तान से बस है, नाम का प्यार है हम सब लोगों को, हम सब नाम की मोहब्बत करते हैं पाकिस्तान से। बस 14 अगस्त को हमें याद आता है झंडी लगा के, झंडा लगा के, मोटरसाइकिल घर के ऊपर झंडा ला के सजा के, क्या बात है जी, पाकिस्तान जिंदाबाद, बस कहानी खत्म हो गई। बाद चाण वाले ने कहा नई ममलकते खुदा दादे इस्लाम पाक, खुदा दादे इस्लाम पाकिस्तान, ये गल नहीं चंगी, एदा नाँ रख दिए इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान। तारीख पढ़ो भाई, पता चल जाएगा इंशाल्लाह। थोड़ा सा मुताले का शुगल डालें, थोड़ा सा शगफ डालें, थोड़ा सा मुताले का भी शुगल किया करें, फिर आपको पता चलेगा कि पहले क्या था, नाम क्या था, बाद में चेंजिंग क्या हुई इसमें, इन्हों तब्दील के में किया गया। हाँ हाँ, अल्लाह अकबर कबीरा, कई बेचारे दी अखें खुलियां रह गई। हाँ, बाद अंदर नाम पिया इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान, ये जी जमहूरी इस्लामी मुल्क है, तुहाडा पट्ठा पावांगे जमहूरियत दे नाल होना है, जमहूरी इस्लामी मुल्क। असी क्या, चलो कोई गल नहीं, आ जाओ जमहूरी आ जाओ। 73 का कानून बना, 73 का आईन बना, उसमें यह बात दर्ज है कि जो पाकिस्तान में कानून कुरान और सुन्नत के खिलाफ होगा उसको कल आदम तसव्वुर किया जाएगा। जेड़ा कानून कुरान और सुन्नत के खिलाफ होगा कानून मनिया नहीं जाएगा। 73 इन्होंने कहा जी हुण असेंबलियां मजबूत करो, सैनेटर वधाओ, मैंबर पार्लीमेंट वधाओ, वधा करके ते इस रौले 73 वाले नूं मुकाओ, को इस तो वड्डी को चवल मारो, को वड्डा को वड्डी गल लै करके आओ। अल्लाह मुआफ़ फरमाए, जब आप दाढ़ी वाले लोग, मस्जिद वाले, कुरान वाले, जब आप लोग सियासत से जुदा हुए ना, तो फिर रह गई चंगेजी। इकबाल ने फरमाया था ना, रह जाती है चंगेजी। मैं ये बात करता हूँ कि जब आप लोग मस्जिदों वाले, मदारस वाले, जब दीनदार तबका सियासत से जुदा हुआ, तो फिर रह गई है चंगेजी, बाकी कुछ नहीं बकिया, बचे ही कुछ नहीं। हाँ, ओ मैं किसे दे थले, तुसी किसे दे, ओ उत्थे मैं, उत्थे वोट, उत्थे वोट, उत्थे वोट, चलो उत्थे प्यारे हो। इन्ने ने लोग मस्जिदां च जुमा पढ़ के निकलते हैं, वाबी सुन्नी दियोबंदी इतफाक हो जाए सारे दा, है आहले सुन्नत दा, आहलुल हदीस दा, आपस अंदर इतफाक हो जाए। इतफाक करन तो बाद अपनी अपनी मस्जिद अंदर जुमे वाले दिन इलेक्शन करा लो। मैं कहना है खुदा की कसम, एक घंटे च वक्त ना पै जाए पूरे पाकिस्तान अंदर, पता ना लग जाए कि इस्लाम की पावर की है, इन्हों है अजाम की पावर की है, इन्हों पता लग जुमे की पावर की है। सिर्फ थोड़ी जी अवेयरनेस की जरूरत है, तालीम की जरूरत है। अगर इस बात तो असं भेंट चढ़ने असूली की, सानू जेल होंदी है, सानू सलाखा होंदी है, सानू गोलीबाजी दी ते कबूल है इंशाल्लाह, लेकिन कम अज कम तुसी इस बात नू आम ते करोगे ना इंशाल्लाह, इंशाअल्लाह अज़ीज। अल्लाहु अकबर, अल्लाह अल्लाह अल्लाह, बाद अंदर नाम पिया इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान, बना दिता जावे जो मर्जी है ना। 47 दा वेला मैनू याद आंदा है ना, अल्लाहु अकबर, मेरे नाना जान दादा जान दस्या करदे सन ना, मेरे अक्सर चचा हजरात दसते ने ना, कहन लगे बेटा 900-950 दे करीब अपनी फैमिली दा मैंबर शहीद होया। यह सारे मुहाजर लोगों का इलाका है, इतने ज्यादातर मुहाजर लोग बैठे ने। हाँ, किन्ने किन्ने शहीद होए सारे दे, घरां दे घर लुट गया ना, वड्डे दस्या सारे नूं दास्तानां सुनाईयां ने। अल्लाहु अकबर, मामा ने बच्चे पेटां दे अंदर 9 मलूद बच्चे क्यों कटवा दिते, इस करके गर्दना ते छुरियां चलवा दित्तियां, किरपाना नाल ज़िबा कर दित्तियां गईयां। उन्हें आखिया सी पाकिस्तान बनेगा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह दे नारे लावांगे, कलमे दे झंडे हेठ जिंदगी गुजारांगे, ऐसा मुल्क बनेगा, उत्थे नमा रोजे की आजादी होएगी ना, उस मुल्क के अंदर असी सारे दीन दे काम यानी दीन दी प्रैक्टिस करांगे। कायदे आजम रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि प्रैक्टिस वास्ते मुल्क बना के दिता तुहानू। अल्लाहु अकबर, अल्लाह अल्लाह, इत्थे दीन दी प्रैक्टिस की जाएगी, लेकिन वो वक्त लंघदा चला गया, वो वक्त गुजरता चला गया, इत्थे सारे अगयार दे आलाकार ते पिट्ठू आए, रोज़ नवें नवें मसलियां, जो दिन भी आ गया प्ले कार्ड उठा करके बाहर निकलियां, पहले कहंदियां सन मेरा जिसम ते मेरी मर्जी, जिसम मेरा मर्जी भी मेरी चलेगी, खुसरे मैदान अंदर आ गए। शीमेल जेंडर्स जिन्होंने तुसी कहंदे हो, हैं शीमेल्स भी नाम आंदा, जेंडर्स जिन्होंने तुसी खुसरे कहंदे हो, अरबी अंदर मुखन्नस किया जाता, हिजड़े किया जाता, खुसरे किया जाता, तुसी असी मैदान च घटते हो बहुते आया, क्या बात है यार, तुहानू भी, तुहाडी भी अजमत नूं सलूट है। उन्होंने आके पता की गल की, उन्होंने कहा ओ भाई ये तो गंदी औरतें हैं, अल्लाह ने जिसम दिया, हमारी तो मर्जी चल नहीं सकी, ना हम औरत हैं ना हम मर्द हैं, हमारे जिसम पर अल्लाह की मर्जी चली। वो खुसरिया ने क्या अल्लाह की मर्जी चली है, ये गंदिया गंदिया ने क
ਕਿਹਦੀ ਮਰਜ਼ੀ? ਜਿਸਮ ਸਾਡਾ ਤੇ ਗੰਦ ਵੀ ਅਸੀਂ ਮਲਾਂਗੇ, ਮਰਜ਼ੀ ਵੀ ਸਾਡੀ। ਨਾ ਨਾ ਅਲਲੇ ਲਾਨ ਬਾਤ ਹੋਣ ਲੱਗ ਗਈਆਂ ਨਾ, ਜਦੋਂ ਐਲਾਨੀਆਂ ਗੁਨਾਹ ਹੋ ਜਾਣ, ਕੌਮਾਂ ਤੇ ਅਜ਼ਾਬ ਆ ਜਾਇਆ ਕਰਦੇ ਨੇ ਨਾ, ਫਿਰ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਵਿੱਚ ਇਸ ਦਫਾ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਖੜਾ ਹੋਇਆ, ਇਸ ਦਫਾ ਤੇ ਹਾਦੀ ਪਾਰ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਨਾ, ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਖੜਾ ਹੋਇਆ ਕਟਪਾ ਲੈ ਕਰਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਨਹੀਂ, ਔਰਤ ਨੂੰ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦਿੱਤੀ ਜਾਵੇ, ਔਰਤਾਂ ਆਪਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸਿਰਫ ਔਰਤਾਂ, ਮਰਦ ਆਪਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸਿਰਫ ਮਰਦ ਰਹਿ ਜਾਣ। ਇੱਕ ਸਹਾਫੀ ਸਵਾਲ ਕਰਦਾ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਗੈਰਤ ਨੂੰ ਝੰਝੋੜਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਇੱਕ ਸਹਾਫੀ ਸਵਾਲ ਕਰਦਾ ਕਿ ਨਾ ਮਾਇਕ ਅੱਗੇ ਲੈ ਕਰਕੇ ਇੱਕ ਨੌਜਵਾਨ ਖੜਾ ਹੋਇਆ ਕਹਿੰਦਾ ਤੂੰ ਕੀ ਆਖਣਾ ਹੈ? ਕਹਿੰਦਾ ਅਸੀਂ ਮਰਦ ਲੋਕ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਦੋ ਮਰਦ ਜਿੱਥੇ ਜ਼ਿਹਨੀ ਹਮਾਂਗੀ ਨਾਲ ਰਲ ਪਈਏ। ਆਮ ਗੱਲਾਂ ਹੋ ਗਈਆਂ ਨੇ, ਆਮ ਬਾਤਾਂ। ਅੱਛਾ, ਅਸੀਂ ਜਿੱਥੇ ਜ਼ਿਹਨੀ ਹਮਾਂਗੀ ਦੇ ਨਾਲ ਰਲ ਪਈਏ, ਕੋਈ ਸਾਨੂੰ ਨਾ ਪੁੱਛੇ, ਕੋਈ ਸਾਨੂੰ ਬਾਤ ਨਾ ਕਰੇ, ਅਸੀਂ ਦੋ ਬੰਦੇ ਮਰਦ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ। ਇਹ ਸਹਾਫੀ ਕਹਿੰਦਾ ਗੇ ਨਾ, ਕਹਿਣ ਲੱਗਿਆ ਉਹ ਤੂੰ ਕੈਸੀ ਬਾਤ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ ਨਾ, ਅੱਲਾ ਨੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਕੌਮਾਂ 'ਤੇ ਅਜ਼ਾਬ ਨਾਜ਼ਲ ਫਰਮਾਇਆ ਸੀ, ਕੌਮੇ ਲੂਤ 'ਤੇ ਕਿਹਾ ਅੱਲਾ ਦਾ ਅਜ਼ਾਬ ਨਹੀਂ ਆਇਆ। ਕਹਿਣ ਲੱਗਿਆ ਅੱਛਾ, ਅਜ਼ਾਬ ਤੋਂ ਆਉਣਾ ਹੀ ਆਉਣਾ ਹੈ, ਕਿਆਮਤ ਤੋਂ ਆਉਣੀ ਹੀ ਆਉਣੀ ਹੀ ਆ ਜਾਏ ਤਾਂ ਮਾਫ ਫਰਮਾਏ। ਅਸਤਗਫਿਰੁੱਲਾ, ਕੋਈ ਰੱਬ ਦੇ ਅਜ਼ਾਬ ਨੂੰ ਸਹਿਣ ਦੀ ਤਾਕਤ ਰੱਖਦਾ? ਓਏ ਫੋੜਾ ਨਿਕਲ ਆਵੇ ਨਾ ਫੋੜਾ, ਹਜ਼ਰਤ ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਤੂੰ ਨੰਗੇ ਪੈਰ ਚੱਲ, ਤੇਰੇ ਪੈਰ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਸੂਲ ਵੱਜ ਜਾਵੇ ਨਾ ਤੇ ਤੇਰਾ ਦਿਮਾਗ ਕੰਬ ਜਾਂਦਾ, ਤੂੰ ਅੱਲਾ ਦੇ ਅਜ਼ਾਬ ਨੂੰ ਸਹਿਣ ਦੀ ਤਾਕਤ ਰੱਖਣਾ ਹੈ। ਕਹਿੰਦਾ ਅਜ਼ਾਬ ਤੋਂ ਆਉਣੇ ਹੀ ਆਉਣੇ ਹੈ, ਕਿਆਮਤ ਤੋਂ ਵੈਸੇ ਵੀ ਆਉਣੀ ਹੈ। ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ, ਮੇਰੇ ਮੁਲਕ ਨੂੰ ਬਚਾ ਲਏ, ਅੱਲਾ ਅਹਲੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਮਦਦ ਫਰਮਾ, ਅੱਲਾ ਅਹਲੇ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਮਦਦ ਫਰਮਾ, ਅੱਲਾ ਅਹਲੇ ਮਦਾਰਸ ਦੀ ਮਦਦ ਫਰਮਾ, ਅੱਲਾ ਇਹਨਾਂ ਹਾਫਜ਼ਾਂ ਦੀ ਖੈਰ ਹੋਵੇ, ਅੱਲਾ ਇਹਨਾਂ ਕਾਰੀਆਂ ਦੀ ਖੈਰ ਹੋਵੇ, ਅੱਲਾ ਇਹਨਾਂ ਮਸਜਿਦਾਂ ਦੀ ਖੈਰ ਹੋਵੇ, ਅੱਲਾ ਇਹਨਾਂ ਮਦਰਸਿਆਂ ਦੀ ਖੈਰ ਹੋਵੇ, ਅੱਲਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਾਦੋ ਆਬਾਦ ਫਰਮਾ। ਅੱਲਾ ਜਿਤਨੇ ਲੋਕ ਮਸਜਿਦਾਂ ਮਦਰਸਿਆਂ ਵਾਲੇ ਮਸਜਿਦਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆਉਂਦੇ, ਅੱਲਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਦਰੁਸਤਗੀਆਂ ਫਰਮਾ ਦੇ, ਅੱਲਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਜ਼ਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਰੁਸਤ ਫਰਮਾ ਦੇ, ਅੱਲਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪੱਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੱਕੇ ਸੱਚੇ ਮੁਸਲਿਮਾਨ ਬਣਾ ਦੇ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ, ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ। ਗੱਲ ਵੱਧ ਗਈ, ਇੱਥੇ ਹੀ ਬ੍ਰੇਕ ਨਹੀਂ ਲੱਗੀ। ਇੱਕ ਲਾਲ ਰੰਗ ਦਾ ਪੰਫਲਟ ਮੈਂ ਵੇਖਿਆ, ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਕੁਛ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਮੇਰੀ ਗੈਰਤ ਨੂੰ ਝੰਝੋੜਿਆ ਗਿਆ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਅੱਲਾ ਸੁਣਿਆ, ਮੈਂ ਲਫ਼ਜ਼ ਪੜ੍ਹਨੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਮਰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਗਿਆ? ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਉਹ ਮੁਸਲਮਾਨਾ ਤੂੰ ਅੱਜ ਨਾ ਜਾਗਿਆ ਤੇ ਕਦੋਂ ਜਾਗੇਗਾ, ਅੱਜ ਨਾ ਬੇਦਾਰ ਹੋਇਆ ਤੇ ਕਦੋਂ ਤੇਰੀ ਬਿਦਾਰੀ ਅਮਲ ਅੰਦਰ ਆਏਗੀ। ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਮੈਂ ਨੌ ਸਾਲ ਕੀ ਥੀ ਔਰ ਵੋ 50 ਸਾਲ ਕਾ ਥਾ, ਔਰ ਮੁਝੇ ਚੁੱਪ ਕਰਵਾ ਦਿਆ ਗਿਆ, ਔਰ ਆਜ ਵੀ ਉਸਕੀ ਆਵਾਜ਼ ਮਸਜਿਦ ਮੈਂ ਗੂੰਜਤੀ ਹੈ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ, ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆਈ ਬਾਤ, ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆਈ ਬਾਤ। ਮੈਂ 9 ਸਾਲ ਕੀ ਥੀ, ਲਾਲ ਰੰਗ ਦਾ ਪੋਸਟਰ ਮੇਰੇ ਮੋਬਾਈਲ ਅੰਦਰ ਤਸਵੀਰ ਮੌਜੂਦ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਕੰਬ ਜਾਣਾ, ਦਿਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਕਿ ਮੇਰੀ ਅੱਖ ਉੱਧਰ ਨੂੰ ਜਾਵੇ। ਲਿਖਿਆ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਕਿੰਨੇ ਸਾਲ ਦੀ? 9 ਦੀ। ਵੋ ਕਿਤਨੇ ਕਾ? 50 ਕਾ। ਔਰ ਮੁਝੇ ਚੁੱਪ ਕਰਵਾ ਦਿਆ ਗਿਆ, ਔਰ ਆਜ ਵੀ ਉਸਕੀ ਆਵਾਜ਼ ਮਸਜਿਦ ਮੇਂ ਗੂੰਜਤੀ ਹੈ। ਕੌਣ ਹੈ ਭਾਈ? ਨਬੀ ਪਾਕ ਕੀ ਗੁਸਤਾਖੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਹੀ? ਮਾਂ ਆਇਸ਼ਾ ਕੀ ਗੁਸਤਾਖੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਹੀ? ਕਾਨੂੰਨ ਨਾਫਿਜ਼ ਕਰਨੇ ਵਾਲੇ ਇਦਾਰੇ ਕਹਾਂ ਮਰ ਗਏ? ਹਲੇ ਤੱਕ ਪੱਤਾ ਦੋਹਰਾ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਹਲੇ ਤੱਕ ਡੱਕਾ ਵੀ ਦੋਹਰਾ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ। ਅਰਬਾਬ ਇਖਤਿਆਰ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖਟਖਟਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਸਾਨੂੰ ਥਕਾ ਨਾ ਦੇਣਾ। ਕਿਧਰੇ ਇਹ ਨਾ ਹੋਵੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਬੰਦ ਕਰੋ ਅਤੇ ਪੱਤੇ ਅਤੇ ਡੱਕੇ ਦੋਹਰੇ ਹੋਣੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਣ ਮੁਲਕ ਅੰਦਰ। ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਹੈ, ਅਪੀਲ ਹੈ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਬਦਕੁਮਾਸ਼ਾਂ ਨੂੰ ਪੱਟਾ ਡਾਲਿਆ ਜਾਏ। ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੱਟਾ ਨਹੀਂ ਪਾ ਸਕਦੇ, ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮ, ਜਿਹੜੀ ਜ਼ਬਾਨ ਮੁਸਲਮਾਨ ਕਹਿਲਵਾ ਕੇ ਸੋਹਣੇ ਨਬੀ ਦੀ ਗੁਸਤਾਖੀ, ਮਾਂ ਆਇਸ਼ਾ ਦੀ ਗੁਸਤਾਖੀ, ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੋਣ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਐਸੀ ਬਾਤ ਕਰਨ, ਉਹ ਤੇ ਅਬੂ ਜਹਲ ਸਕਾ ਚਾਚਾ ਸੀ, ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਅਬੂ ਲਾਹਬ ਸਕਾ ਚਾਚਾ ਸੀ, ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਅਬੂ ਲਾਹਬਾ ਕਬੀਨਿਆ, ਮੇਰੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਬਾਰੇ ਅੰਦਰ ਬਾਤ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਤੇਰੇ ਹੱਥ ਟੁੱਟ ਜਾਣ, ਬੀਵੀ ਬੱਚੇ ਤਬਾਹ ਹੋ ਜਾਣ, ਮਾਲ ਮੰਡੀ ਬੋਏ ਵੰਡੀ, ਜਾਇਦਾਦ ਤੇਰੀ ਸਾਰੀ ਤਬਾਹ ਹੋ ਜਾਏ, ਉਹ ਅਬੂ ਜਹਲਾ, ਉਹ ਅਬੂ ਲਾਹਬਾ ਕਮੀਨਿਆ। ਅੱਲਾ ਨੂੰ ਗੁੱਸਾ ਆਇਆ ਉਹਦੇ ਤੇ, ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ, ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ, ਜਾਗ ਉਹ ਮੇਰੇ ਵੀਰ, ਜਾਗ ਉਹ ਮੁਸਲਮਾਨ, ਜਾਗ। ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਕਾ ਕਿਰਦਾਰ ਕੈਸਾ, ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਕੇ ਪਾਸ ਮਾਂ ਆਈ, ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਚਾਦਰ ਮੁਬਾਰਕ ਉਸਕੇ ਕਦਮੋਂ ਕੇ ਨੀਚੇ ਬਿਛਾ ਦੀ।
मेरे नबी मां की कबर पे गए, मेरे नबी कबर ते जा करके इतना ज्यादा रोए ने। मुस्लिम शरीफ अंदर हजरत बरीरा रावीया दा बयान है ना, अल्लाह दे नबी अपनी मां दी सरहाने, मां दी कबर दे सरहाने बैठ करके हुजूर इतना रोए, इतना नबी अलैहिस्सलाम रोए। अल्लाह दे नबी नू अज तक फरमांदियां ने असी इन्ना कदी रोंदिया नहीं सी वेखिया जिन्ना अपनी मां दी मोहब्बत अंदर मुहम्मद मुस्तफा रोए। अल्लाह अकबर, मेरे नबी दी बहन आई, बहन भी सकी लई है, हजरत हलीमा दी बेटी है जिन्ना नू मां शीमा बोलिया जांदा, अरबी दे अंदर नाम शीमा है, पंजाबी अंदर असी शीमा बोलने ना, हजरत शीमा आईया। मेरे नबी फरमाया मेरे सहाबा बहन आई है, कहन लगा मेरे नबी ने फरमाया बहना तू आंदी ना खत लिख देंदी मैं तेरे कैदी छड़ देंदा। मेरे नबी ने भैन नू इंज इज्जत दिती, इत्थे ही बस नहीं, फरमाया सहाबा लब्बैक या रसूल अल्लाह, अल्लाह के रसूल हम हाजिर, हाजिर अल्लाह के रसूल हम हाजिर। सहाबा हाजिर होए, फरमाया मेरे सहाबा मेरा दिल करदा मैं बहन नू कुछ दे देवा। कह सुभान अल्लाह, फिर कह सुभान अल्लाह, मैं बहन नू कुछ देवा ते तू सकी तू सही जड़ी इस्लाम कहंदा विरासत ना देवे ते तेरे ते चख नहीं, चखा नहीं है। बात करते हैं, बड़ा नमाजी है, बड़ा हाजी है, बड़ा कारी, बड़ा मौलवी, बड़ा सूफी, बड़ा लैन लाट, बड़ा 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 कुछ करने वाला। जब बेटी को देने की बारी आती है तो सांप सूंघ जाता है हाजी साहब को, है। जब बहन को देने की बारी आती है, उसकी विरासत, उसका हक देने की बारी आती है, तो क्या होता है, सांप सूंघ जाता है। ये अमल भी हमें दुरुस्त करना होगा, इंशाल्लाह हम करेंगे। अल्लाह अकबर, मेरे नबी ने फरमाया साहबा मैं बहन नू कुछ दे दिया। अल्लाह दे नबी जी जाना वार दियो साडियां, मेरे नबी ने जांदिया होया बहन नू 100 ऊंट दे करके रवाना फरमाया। रजाई भैन, विरासत अंदर भी हक, किन्ने बोते दिते, किन्ने ऊंट दिते नबी पाक ने, 100 ऊंट दे के हुजूर ने भैन नू रवाना फरमाया। हजरत फातिमा आंदियां, मेरे नबी खड़े हो जांदे, आह सुभान अल्लाह, मेरे नबी खड़े हो जांदे, हजरत फातिमा नू अपनी जगह ते मेरे नबी बिठांदे, बै मेरी धी फातिमा, फातिमा बजा तू मिन्नी फातिमा, मेरे जिगर दा टुकड़ा फातिमा, मेरे हसनैन दी अम्मा फातिमा, मेरे प्यारे अली दी जौजा फातिमा, मैं मुहम्मद दी बेटी फातिमा, सैयदा तू निसाई अखलिल जन्ना फातिमा, जन्नती औरतों की सरदार फातिमा। मेरे नबी, मेरे नबी अपनी बेटी का हाथ चूम दे, सुभान अल्लाह, दी अपने नबी नू वेखदियां रह जांदियां, इतना प्यार बेटी की शक्ल अंदर। एक और बेटी आ गई, मेरे नबी दे सहाबा इवें जिहाद तो वापस आए ने ना, जंग तो हुजूर दे सहाबा वापस आए ने ना, वेखिया सहाबा दियों सहाबा कैदी लै करके आए, कुछ बंदे ने बीबियां भी कैदी आईया ने ना, अल्लाह दे नबी कैदियां दा मुआयना करने वास्ते निकले। मेरे नबी वेखते ने ना इन्हां कैदियां दे अंदर एक बेटी है, आह सुभान अल्लाह, एक बेटी है, एक बेटी कैदी हो करके आई है, ओदे सर ते दुपट्टा कोई नहीं है ना, ओदे सर ते थिगड़ी चादर कोई नहीं है ना, ए बेटी है दुश्मन दी बेटी है, काफिर दी बेटी है। मेरे नबी ने अपनी चादर मुबारक उतारी, इस बेटी दा काज सर इस बेटी दा सर काज छोड़िया, सर ढांप दिया मेरे पाक मुहम्मद रसूलुल्लाह ने। सहाबा देखते हैं दुश्मन की बेटी, सहाबा देखते हैं किसकी, दुश्मन की बेटी, काफिर मुशरिक, तो हुजूर ने कमली मुबारक पाक जिसको मुजम्मिल कहा गया, जिसको मुद्दसर कहा गया, हुजूर ने इसके सर सर के ऊपर दे छोड़ी। अल्लाहु अकबर, मेरे नबी ये सबक पढ़ाना चाहते सन, मेरे सहाबा धी धी होया कर दी है, भावें अपनी होवे, भावें पराई होवे, भावें अपनी होवे, भावें दुश्मन दी होवे, बेटी बेटी होया कर दी है। हाँ ये नहीं है नौजवान इस्लाम ने सिखाया, चाचे दी मेरी, फूफी दी मेरी, मासी दी मेरी भैन, ते बाकी चौक चनंगण वाली
वो भैन कोई नहीं भैणा ने अल्लाह अकबर ला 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 सुन सुन ते समझ बात तू मेरा वीर सुने अल्लाह अकबर दुआ कर अल्लाह इन बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमा दे अल्लाह अकबर कबीरा मेरे नबी ने फरमाया साहबा एक दस्ता तैयार है किधर चलियो या रसूल अल्लाह जंग ते जा रहे हैं ना फरमाया कमांडो साहबा इधर आ जाओ ए बेटी नू अल्लाह दे नबी ने पूछा बेटी दस तेरे नाल किहो जिहा सलूक किया जाए कहन लगी मैं आदी दी बहन हातिम दी बेटियां मैं चंगिया दियां ते मैं तुहाडे कोलों चंगे आई ते बेहतरी दी उम्मीद रखनी आ मैं कहना मेरे नबी ने फरमाया होएगा बेटी साडे कोलों भलाई दियां उम्मीदां नहीं रखियां जांदियां बल्कि यकीन रखे जांदे ने उम्मीद नहीं भलाई दी असी तो यकीनन भलाई करने अल्लाह अकबर कबीरा मेरे नबी ने फरमाया साहबा इनू घर पहुँचा दियो साहबा लै करके दे कले दे कई पहुँचे ने ना अगू अदी ने वेख्या अदी दे भाइयों ने वेख्या तीर तलवार सिद्धे कर ले लड़ाई वास्ते तैयार हो गए ने ना अदी कहन लग्या कहिंदा यार खड़ो हो जाओ मैनू एक वारी बहना नू पुछाउण दियो मैनू अपनी बहन नू मिलाउण दियो आया अपनी बहन दे कोल अदी आ करके कहिंदा बहना जदों दी तू दुश्मन कैद अंदर मैं तेरे गम अंदर बराबर दा शरीक हाँ एक दिन भी धुप छां दा ख्याल नहीं किया रोटी नहीं खाधी पानी नहीं पीता भुखा तरिया तेरे तेरी याद अंदर तेरे ख्याल अंदर हाँ मेरी बहन दस न कैफा वजती असाब मुहम्मद मुहम्मद ते मुहम्मद दे साथियों नू किहो जिहा पाया अदी दी बहन बोली कहिंदी अदी गल बड़ी वड्डी पुछ लई ए हुण सुन नबी ते साहबा दी बात अल्लाह दी कसम जेड़ा हया दुश्मन काफर दी बेटी काफिरा बोल रही है ना कहिंदी जेड़ा हया मैनू नबी मुहम्मद ते उन्हां दियां उन्हां दे साहबा दियां अखां च नजर आया है आदी अज तक तेरिया अखां चो हया नजर नहीं आया तू सगा भरा ओ हया मैनू नहीं नजर आया जेड़ा मुहम्मद ते मुहम्मद दे साथियां ने मेरा हया किया है अल्लाह अकबर मेरे नबी इंज दुश्मन की बेटी का भी हया करन ते तू कतबे उठाई फिरे बाज आ जा इस मुल्क नू अमन दा गहवारा रहन दे इत्थे आए रोज नित नए रोज नई नई बातां नू ओपन ना करो ए एजेंडे ते काफिर मुल्कां च नहीं चलते यूरोप च नहीं चलते अमेरिका च नहीं चलते कैनेडा दे अंदर पूरे यूरोपियन कंट्रीज दे अंदर ये मनसूबे नहीं चलते पाकिस्तान अंदर ऐसी लानत क्यों इस करके कि मस्जिद महफूज नहीं मदरसा महफूज नहीं आलिम खतीब कारी हाफिज इस्लाम पे असी छोटे छोटे होंगे ना स्कूल असी दीनियात इस्लामियात पढ़िया ते अज वो दीनियात इस्लामियात का भी कोई वजूद कई कई अहादीस वो गार में तीन बंदे दाखिल हुए तीनों ने अपना अपना कोई वास्ता दिया नेकी का गार से निकल गए हैं पढ़े वो एक औरत आवाज देती है बेटी दूध में पानी मिला दे बेटी क्या कहती अम्मा मैं दूध में पानी हुण किथे गईयां वो गल्लां खत्मे नबुव्वत दे बारे अंदर छेड़छाड़ सारा ही सारा निसाब बदल दिता गया असी ते ना किते लड़े रहांगे जिन्नी देर तक मुहम्मद अरबी दे गुलाम आ अल्लाह सोने दे गुलाम आ अल्लाह अकबर कबीरा इसराइली रिवायत पेश करदा जावा इसराइली रिवायत ना ओदे सही या गलत होने दे बारे अंदर बात नहीं करता लेकिन बल गल मेरे मजमून दी है ना सुनदा चला जा एवें बनी इसराइल दा दौर एक औरत ना एवें अपने घरों निकल दी है बुराई दे इरादे नाल निकल दी है बाहर नचण जा रही है ना बाहर गाण वजाण एवें मुजरा करने वास्ते गंदगी करने वास्ते जा रही है ना इवें जांदियां जांदियां घोड़े ते उन्हूं वेखिया एक कुत्ते दा बच्चा बिलक बिलक करके इवें गिल्ली मिट्टी चट चट करके अपनी जान देने की कोशिश कर रहा है प्यास नाल तड़प रहा है ना कुत्ते दा बच्चा ए बीबी ने वेखिया उत्ते बैठी हुई है ना है गंदी औरत है फाखिशा औरत अपनी घोड़ी तो नीचे उतरती है ना अपनी जूती उतार दी है अज दा दौर नहीं बूट वड्डे वड्डे होया करते सन तकरीबन जिन्हां नूं लोंग शूज किया जांदा है
वड्डे वड्डे बूट अल्लाहु अकबर लाला ओदे अंदर अपने दुपट्टे दी रस्सी बनांदी है फाड़ फाड़ के अपने दुपट्टे नु सर तो उतार दिए अपने दुपट्टे नु अपने दुपट्टे नु अपने दुपट्टे नु सर तो उतार दिए ओदी इक रस्सी बनांदी है ओनु खूह अंदर बूट नु लटकांदी है लटका करके पानी कढ दिए पानी इवें टोया बना करके कुत्ते दे बच्चे नु पिलांदी है इधरों गैबों आवाज आई जा सी तेरे अगले पिछले गुनाह माफ कर दिते ने बात नहीं समझ सका गंदी थी फाहिशा थी जमाना जाहिलियत इसराइली रिवायत है बनी इसराइल का दौर था सर से क्या उतारा उसने सर से क्या उतारा उसने दुपट्टा अकुल को लिहाजा अस्तगफिरुल्लाह अली वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात।